अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपका मोहम्मद इकबाल। आज हम आपको ये विंडो एसी का कैपेसिटर जो है ना वो देख रहे हैं। ये पॉइंट जो है ना जल चुका है, इसकी वायरें भी जल चुकी है, कैपेसिटर भी जो है ना जल चुका है इधर से। इंशाल्लाह ये नया कैपेसिटर लगाते हैं, उसकी वायरिंग आपको दिखाते हैं पूरी। ठीक है, ये विंडो एसी है, उसकी जगह पे हम ये कैपेसिटर भी लगाएंगे। ठीक है, ये 45 UF है। ठीक है, विंडो एसी का ये वाला कैपेसिटर इतनी पावर का लगता है। ये जी हमारी वायरें रनिंग स्टार्टिंग फ़ैन की कंप्लीट हो चुकी हैं। ठीक है, आज की वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं, दुआ में याद रखें।